बारिश वाले बादल का रंग काला ही क्यों होता है? आपने देखा होगा कि बारिश होने से पहले आसमान में चारों ओर काले बादल छाए रहते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर इन बादलों का रंग काला क्यों होता है? आइए आपको इसके पीछे की वजह बताते हैं। वाष्पीकरण की प्रक्रिया के बाद पानी भाप बनकर घने बादलों निर्माण करता है। बहुत अधिक मात्रा में पानी समेटे हुए ये बादल इतने घने होते हैं कि इनमें से सूरज की रोशनी आर पार नहीं जा पाती, यानी सूरज की रोशनी को बादल अवशोषित कर लेते हैं। ऐसे में नीचे से बारिश वाले बादल काले दिखाई पड़ते हैं। यही वजह है कि जितने काले बादल होते हैं उतनी ही तेज बारिश भी होती है। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए वीडियो को लाइक और फॉलो कर लीजिए।